बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये हमने पानी चढ़ा दिया था, चूल्हे पे गर्म हो गया और आज हम बना रहे हैं मूंगी की खट्टी दाल। ये पहले पानी में दाल डाल देंगे, ये अच्छी तरह गल जाएगी तो फिर आगे करेंगे। हल्दी डाल दी है, हम इसमें लाल मिर्चें नहीं डालेंगे, इसमें हरी मिर्चें डालेंगे। ये देखें, हमारी दाल अच्छी तरह से गल गई है। इस दाल को बिल्कुल बारीक कर देना है, इतना गलाना है, ठीक है। ये देखें, और अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्चें। इसमें हमने डाला है अदरक, डाली है साबुत धनिया पीस के डाला है, हल्दी और नमक डाला है, लाल मिर्च नहीं डाली हमने इसमें। और अभी हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। ये डाल दिया गरम मसाला। इसमें हमने टमाटर नहीं डालने, नींबू डालना है। और ये नींबू का पानी है, 5-6 नींबू आप डाल दें। ये देखें, डाल दिया हमने इसमें नींबू का पानी। ये हमारी मूंगी की खट्टी दाल बन रही है। अभी हमारी दाल हमारी तैयार हो गई है। अभी इसमें हम हरा धनिया डालेंगे। ये बहुत ही लाइट किस्म की दाल है। ये देखिए, हमारा तड़का तैयार हो गया। बिल्कुल लाइट सी दाल है, मैदे के मरीज़, हार्ट पेशेंट ये दाल खा सकते हैं। इसमें हमने 1 चम्मच हींग का पानी भी डाला है, अदरक डाली है, साबुत धनिया, हल्दी और नमक और सब्ज़ मिर्चें डाली हैं, ठीक है। और ये गोल मिर्चों का थोड़ा बघार लगा दिया, लहसुन का। और ये हल्की फुल्की दाल, लजीज़म लजीज़।
ये देखें जी, हमारी तंदूर की रोटी और मूंगी की खट्टी दाल तैयार है।